हाय गाइस, कैसे आप सभी लोग। और आज हम खेलने वाले ग्रैंड पा इंट्रो तो कर लें दो। हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज हम खेलने वाले हैं ग्रैनी थी। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हो चुका है अपना स्टार्ट। टिप नहीं पढ़ना है। लेट्स गो गाइस, लोडिंग हो रही है। डे फर्स्ट, लेट्स गो। चलिए अपन स्पॉन हो गए हैं इधर पे। इधर पे कुछ डला है क्या? नहीं है इधर पे तो कुछ। ये कुछ इधर पे डला है। लॉक पिक, इससे शायद ये ओपन होगा। होल्ड टू पिक द लॉक। चलिए इसे ओपन करते हैं। तो ये ओपन हो चुका है। हाँ भाई मुकेश, क्या हालचाल। चलते हैं। इधर पे एक डोर है, ये भी लॉक है। इसे ओपन करते हैं। तब तक गाइज आप सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए। चलते हैं अपन उस तरफ पे चलते हैं। ग्रैनी थ्री, अरे हटो यार। ये दोनों माँ बेटी परेशान करे पड़े हैं। शुरुआती में ग्रैनी दिख गई और उसकी बेटी भी आ गई सामने। जस्ट मरते मरते बचाओ। इसे बंद कर देते हैं। इधर पे छुप जाते हैं अपन। अच्छा खासा जा रहा था ग्रैनी, पता नहीं उधर से कहाँ से आ गई। चलो कोई नहीं। अभी अपन इधर पे तो छुपे ही हुए हैं। देखते हैं गए कि नहीं। हाँ शायद चली गई है। चलो इसे ओपन करते हैं। चलते हैं। तब इसने डाला था अपना कुछ पकड़ने वाला। चलते हैं अपन। अब कोई नहीं मिले काश। तो पे चलते हैं। ये इधर पे क्या है? सेफ की गाइस। पता नहीं है ये सेफ की कहाँ है, उसमें क्या मिलेगा, लेकिन कोई अच्छी चीज़ मिल गई है, खुशी दिखानी चाहिए। मैचेस नहीं, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है शायद से। इधर पे देख लेते हैं कुछ है क्या। ये क्या है? कुछ नहीं है ये तो। और इधर पे कुछ नहीं है। ये है एक अलमारी। ये क्या है? शॉटगन एमो। आई नीड अ शॉटगन। शॉटगन चाहिए होगी अपन को पहले, तभी अपन को ये शॉटगन एमो मिलेगी। चलते हैं अपन सेफ को ढूंढते हैं, फिर उससे सेफ की लगा के उसे ओपन करेंगे। ये रूम में क्या है? कुछ नहीं है इधर पे छुपने का। शायद किसी ने मुझे देख लिया है। हाँ वो रहे ग्रैंडपा ने देख लिया है, लेकिन अब उन्हें पता नहीं चला मैं कहाँ हूँ। मैं इधर पे अभी छुपा हुआ हूँ। चलो गाइस, मैं उधर से तो आ गया। अभी लिफ्ट के थ्रू अपन चलते हैं सेफ ढूंढने। चल रही है अपनी लिफ्ट। इधर पे उतरना है और इधर पे आ चुके हैं। इस रूम में क्या है? कुछ है क्या इस रूम? अरे हटो यार। ये हाँ यही है सेफ। इसे ओपन करते हैं। ब्रिज क्रैंक, ये क्या है? पता नहीं इसका यूज़ क्या है। चलो हमें इधर पे लीवर मिल चुका है और ग्रैनी आ गई इधर पे। ग्रैनी के साथ स्कैम कर देते हैं। उधर से आ रही थी और हम लिफ्ट के थ्रू पहुंच गए नीचे जल्दी से। चलता हूँ मैं। छोटा सा स्कैम कर दिया ग्रैनी के साथ। ग्रैनी नूब। चलते हैं। इधर पे लगेगा ये लीवर इधर पे। अब इन्हें ओपन कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं। मतलब
ये हो चुका है, ये घूम घूम करने वाला आ चुका है व्यक्ति। इधर पे ग्रैनी आने वाली होगी। इधर पे कुछ है क्या, देख लेते हैं। वेपन की गाइस, वेपन की मिल चुकी है अपन को। नचो नचो नचो। चलिए, तो अपन को वेपन की मिल चुकी है। ये रहा वेपन का, से ओपन करते हैं। और स्लिंग शॉट मिल चुका है अपन को। बस अपन को स्टोन सॉर्ड ढूंढने हैं। फिर बढ़िया ग्रैंडपा को मारेंगे। ग्रैंडपा को मारेंगे तो अपन को शॉटगन मिल जाएगी उससे। ग्रैंडपा ने देखा था और ग्रैंडपा के साथ भी सेम स्कैम कर रहा है अपन ने। दोनों के साथ अपन स्कैम कर रहे हैं, दोनों नूबड़े। इधर पे ये प्लैंक रखा है और अपन को एक स्टोन तो मिल ही चुका है। ये प्लैंक उठा लेते हैं, अभी इसे इधर पे ही डले रहने देते हैं। प्लैंक उठा के लिफ्ट के थ्रू चलते हैं अपन। 3rd फ्लोर पे शायद ये प्लैंक लगता है। एक और स्टोन मिल चुका है, अपने पास 2 स्टोन हो गए हैं। ग्रैनी ग्रैंडपा को मारने के लिए काफ़ी है। इधर पे लिफ्ट आ रही है अपनी, ये आ चुकी है। चलते हैं पर हम। ये पहुंच चुके हैं अपन। नहीं, 2nd फ्लोर में नहीं जाना था अपन को, 3rd फ्लोर आ चुका है ये। सॉरी, ये 2nd फ्लोर है क्योंकि फर्स्ट वाला तो वो ग्राउंड फ्लोर है। सबसे नीचे बेसमेंट है। इधर तो कुछ नहीं है। इधर पे ये आई नीड क्रोबार, नहीं क्रोबार पता नहीं कहाँ है। इधर पे ये प्लेस नहीं हो रहा है। इधर पे ही तो होता है कहीं भी प्लेस। चलो चलते हैं अपन इधर से। अरे ग्रैनी ने देख लिया अपन को। अच्छा खासा जा रहे थे, आ गई फिर से ग्रैनी। चलो अपन इधर पे अभी छुप चुके हैं। ये आ चुकी है ICU वाली। ICU, आई एम हियर। चलो अभी अपन छुपे ही रहते हैं। तो चलिए गाइस, ग्रैनी जा चुकी है। अब अपन चलते हैं सीढ़ियों के थ्रू 2nd फ्लोर पर। ये आ चुके हैं। इस रूम में क्या है, इसमें क्या रखा है? इसमें तो कुछ नहीं है। ये कोकोनट है और कोकोनट में शायद वो कॉइन निकलता है। पहले प्लैंक प्लेस कर देते हैं, फिर कोकोनट अपन लेंगे। हाँ, इधर पे होता है प्लेस गाइस प्लैंक। चलिए इधर से चलते हैं अपन। इधर पे कुछ है क्या? एक्सीलरेटर, ये ट्रेन में लगता है। इधर कहाँ जा रहे हैं? इधर पे लगेगा ये, इसके लिए लेकिन ट्रेन के गेट्स ओपन होने चाहिए। चलो इसे उधर ही ड्रॉप कर दिया था मैंने। अब इधर पे कोकोनट लेने आ चुका हूँ। इधर पे कोई आ रहा है, शायद ग्रैनी आ रही है। जाता हूँ इधर। अरे पीछे से कहाँ से आ गई? सामने से आ रही थी वो तो। ये पीछे इधर कहाँ थी ग्रैनी? छुपी हुई थी क्या? मेरा वेट कर रही थी। चलो डे 2 अपन ने काफी ज्यादा काम कर चुके हैं। बस थोड़ा सा बचा है अपन पर ट्रेन एस्केप होने का। हाँ भाई मुकेश, मौज में हो पूरी। अरे जल्दी तुरंत कैसे आ सकती है ये? अभी तो जस्ट गेट ओपन करा था मैंने। डे 3। चलिए गाइस, वापस आ चुके हैं अपन। इधर कोकोनट लेना है अपन को उधर से, उससे कॉइन मिलेगा। कॉइन से शायद टिकट मिलता है अपन को।
इधर तो कुछ भी नहीं है। There something inside the coconut लिख के आया था। गाइस अपन इधर से ही शॉर्टकट लेके चलते हैं, नीचे लिफ्ट बुला लेते हैं, जिससे अभी अपन आएंगे वापस ऊपर आना होगा तो फिर पहले से होगी लिफ्ट। ये रहा, इधर पे कोकोनट कट होगा। एक और स्टोन मिल चुका है अपन को, इधर रखते हैं कोकोनट को। ये कट, ये कॉइन मिल चुका है अपन को, ये बेसमेंट में ले जाना है। अरे ग्रैंडपा, इधर पे कैसे आ गया ग्रैंडपा यार, अचानक से ऐसे सामने आ जाता है। गाइस डे 4 हो चुका है अपन का, अब अपन को मना नहीं है बिल्कुल भी। चलिए इधर पे अपना कॉइन छूटा था, ये कॉइन पिकअप कर लेते हैं और चलते हैं सबसे लास्ट में बेसमेंट में, और इधर पे टिकट लेते हैं। इधर पे कॉइन डालते हैं और इधर पे बटन प्रेस, और ये ट्रेन टिकट। अब ये भूं भूं करने वाले को टिकट दिखाएंगे अपन, ये गेट ओपन कर देगा। भूं भूं करने वाला, अपन ये एक्सीलरेटर ले लेते हैं। चलो अपने गेट ओपन हो गए हैं, ये इधर पे लगा दिया। आई नीड अ ट्रेन की अभी अपन को चाहिए होगी, ढूंढते हैं। पहले अपन अपना स्लिंग शॉट उठा लेते हैं, ग्रैंडपा को मारे तो थोड़ा ये और स्टोन्स नहीं उठा सकते अपन। कहीं पे ये आ गए हैं ग्रैंडपा, ये पास्ट से है शॉट। ये 2 मिनट 30 सेकंड्स के लिए बेहोश हो गए हैं। अब अपन को इनसे शॉटगन मिल गई है, अब किसी का डर नहीं है, चाहे ग्रैनी आए चाहे ग्रैंडपा तो अभी बेहोश हो गए, या ये ग्रैनी, ये से ये भी 2 मिनट के लिए बेहोश डली है। चलते हैं अपन सबसे ऊपर, और सबसे ऊपर एक क्रो रहता है, तो फिर उसे किल करेंगे अपन, तो फिर अपन को उससे कुछ मिलता है, शायद ट्रेन की ही मिल जाए अपन को उससे, या फिर कुछ भी मिलता है फिर उससे। चलो इसे भी मारते हैं, ये भी गया, और ट्रेन की मिल चुकी है गाइस। शॉटगन को फेंको, बस अपन एस्केप करने वाले हैं। अभी ग्रैनी और ग्रैंडपा जिंदा ही नहीं हुए होंगे, मतलब बेहोश थे, अभी उठे ही नहीं होंगे। आराम से अपन चलते हैं, ये आ चुके हैं इधर पे, और ये लगाते हैं ट्रेन की। चलो ये एक्सीलरेटर, आई नीड टू क्लोज द डोर फर्स्ट। चलो डोर क्लोज कर देते हैं। इधर का भी ग्रैनी और ग्रैंडपा तो बेहोश डले हैं, और हम इधर पे निकल जाते हैं। ओह ये गाइस, अपन ने ट्रेन एस्केप कर दिया है। चलिए ये गाइस, अपन ट्रेन एस्केप कर चुके हैं, और ये रहे ग्रैनी, ग्रैंडपा और सिंड्रेला। बाय बाय ग्रैनी। तो चलिए गाइस, आज की इस वाली वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, और सब्सक्राइब लाइक कर दीजिएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं।